जैकी सर से क्या बात होती है? उन्होंने मुझे पौधा दिया, नेबीडू वाला पौधा। फॉर मी, मैंने तो मेरे सब मेरे डेब्यू के अवार्ड मिले थे वो सब हटा के मैंने ये वो रख दिया। मुझे भी दिया है जैकी सर ने। आपको भी दिया। दैट्स द मोस्ट स्पेशल गिफ्ट एवर। जैकी सर इतने पॉजिटिव लगते हैं जिस तरह से वो बात करते हैं, क्या टेंशन है? आई डोंट थिंक वो टेंशन लेते हैं, ही इज चिल, पीपल लव हिम फॉर दैट ओनली। बहुत ही रिलैक्स्ड एटीट्यूड है। अभी वो अंदर से है या नहीं है वो नहीं पता, ओनली ही नोज, बट एटलीस्ट ही मेक्स द अदर पर्सन फील वेरी रिलैक्स। इज टाइगर आल्सो लाइक दैट? यस, वेरी रिलैक्स। बहुत कम बोलता है टाइगर तो। आपको इसको ला पॉडकास्ट में बोलेगा वो नहीं करते हैं। नहीं करते ही नहीं। करते हैं।